जानिये क्यों कट रहे हैं चोटी पिछले कुछ दिनों से देश के कई राजियों में लगाता चोटियों की गटनाई सामने आ रहे हैं चोटी साथने का भैद जगे जगे महिलाओं में दिखाई दे रहा है लोग भैवित हो रहे हैं तो वहीं कुछ लोग इसे तांत का फिल समझ रहे हैं तो कुछ लोग इसे भूत प्रेत दाहेनियत चुड़य का कारण मान रहे हैं अंद्विस्वास में फसे लोग अपनी चोटी को बचाने के लिए तरह तरह के उपाय कर रहे हैं तो वहीं कुछ लोग अपने गेट पर नीम की पत्तियां हल्दी के छाप आ दी लगा कर घर की महिलाओं की चोटी बचाने के तर्याद में लगे हुए हैं तो कुछ महिलाओं अपने बालों को कत्वाने का मौका पाकर खुदी अपने बाल काट रही हैं तो आईये में बताती हूँ आपको चोटी कहां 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 कटी हैं आप इस वीडियो में देख सकते हैं कोई सक्स एक कीरा दिखा रहा है कोई दूसरे वेक्ति इस कीडे के मुँमें कुछ बाल डालता है और आप देख सकते हैं इस कीड़े ने कितनी तेजी से कैंची की तरह बाल कार दिये हैं इस कीड़े का नाम मौकी है नाम का कीड़ा जो की काले रंग का भगे की परजाती का होता है और ये रेतिले इलाकों में पाये जाता है इस कीड़े के डंक नूमा दान तेज बलेट या कैंची के समान होते हैं इसलिए ये कीड़ा किसी भी बाल या चोटी को बहुत ही तेजी से कात सकता है क्यूं फैला ये कीड़ा और क्यूं कात रहा है मैलाओ के बाल वैसे तो यह कीड़ा जादा नहीं देखा जाता लेकिन जादा गर्मी के कारणिया बाहर निकल जाता है और अपने सोभाव के कारणिया चोटी और बाल को खाने की चीज समझ कर तेजी से कार देता है। कीड़े में जहर होने के कारण इसकी गंद से लोगों के सिर में दर्ध होता है और चक्कर आ जाते हैं और लोग अंद्रिस्वास में फसे होने के कारण इसे भूत प्रेट दाहिं चुड़ें समझ लेते हैं यह कीड़ा केवल गंदकी की और ही आकशित होता है इसलिए घटना चापर वयर्षपियो और ग्रामरी छेत्रों में यह हुई हैं जो महिलाए और लड़िया अपने बालों को ठीक साफ नहीं करती हैं या ज्ज्यादा खुस्बू वाले टेलों का सी help हैं जिसके बालों या तो शाप नहीं होते हिया ज़्यादा खुस्वु वाले तेल इस्तिमाल करती हैं, जिनके बाल साफ रहते हैं, उन लोगों के बाल नहीं करते हैं, अगर महिलाएं अपने बालों को साफ रखें और ज़्यादा खुस्वु वाले तेलों का इस्तिमार ना करें, और अपने आसपास साफ सपाई रखें, ख गाइचा जा सकता है कीला सफाई में नुक्सान नहीं पहुचा др जो महीला है यो कि यसLी की लुक्ता है इसलिए अंध्र विश्वास में नाार्ण है नावकोंनी झाल